हम खांसी के बारे में सामान्य जानकारी दे रहे हैं। खांसी यूं तो एक सामान्य प्रक्रिया है जिसमें श्वसन तंत्र के अंदर सिक्रेशंस या थूक इकट्ठा हो जाए या गंदी गैसेस फेफड़े में जाए या कोई फॉरेन बॉडी जैसे मटर है, मूंगफली है, श्वसन तंत्र में चले जाए तो उसको निकालने के लिए खांसी चलती है, जो कि एक सामान्य प्रक्रिया है। परंतु खांसी किसी बीमारी का एक लक्षण भी हो सकता है। अगर ये किसी बीमारी का लक्षण है तो हमें इस पर विशेष ध्यान देना चाहिए। खांसी के कारण अनेक हो सकते हैं, पर सामान्यतया खांसी के कारण को हम 3 भागों में बांटते हैं। एक्यूट यानी 3 हफ्ते से कम की खांसी, सब एक्यूट यानी 3 हफ्ते से 8 हफ्ते की खांसी, और क्रॉनिक यानी लंबे समय की खांसी यानी 2 माह से अधिक की खांसी। और इनके कारण भी इसी प्रकार से होते हैं। एक्यूट के कारण अलग, सब एक्यूट के कारण अलग और क्रॉनिक के कारण अलग होते हैं। एक्यूट खांसी एडल्ट में या बड़े लोगों में कॉमन कारण उसके होते हैं इन्फ्लुएंजा, इन्फ्लुएंजा ए, इन्फ्लुएंजा बी और इन्फ्लुएंजा सी, और एक होता है पैरा इन्फ्लुएंजा। पैरा इन्फ्लुएंजा होता है 1, 2, 3 और 4। और इन्फ्लुएंजा ए के कई कॉम्बिनेशन बनते हैं, जिसमें H16 और N9, H16 और N9 के अलग अलग कॉम्बिनेशंस बनते हैं जो कि इन्फ्लुएंजा करते हैं। एक बार जब स्वाइन फ्लू आया था तो वो था H1N1। इन दिनों जो खांसी है, ICMR की रिपोर्ट है कि ये H3N2 वायरस है, जो कि लगभग स्वाइन फ्लू या इससे मिलता जुलते लक्षण करता है। खांसी में कुछ हम ऐसे रेड सिग्नल्स, रेड फ्लैग्स देते हैं या ऐसे कारण बताते हैं जिसके अंदर तुरंत आपको चिकित्सक की सलाह लेनी चाहिए। जैसे खखार के साथ खून आ जाए, जैसे छाती में दर्द या प्लूराइटिक पेन जिसे कहते हैं हो, या सांस लेने में तकलीफ हो, या आपका वजन गिर रहा हो, या आपकी भूख कम हो जाए, या आपके शरीर में बहुत ज़्यादा दर्द, माथे में दर्द, या शरीर के ऊपर चितके आ जाएं, पैचेज आ जाएं या दाने आ जाएं। ऐसी परिस्थिति के अंदर हमको तुरंत चिकित्सक की सलाह लेनी चाहिए, और इसको हम कहते हैं रेड फ्लैग साइंस, यानी इमरजेंसी में तुरंत चिकित्सक से परामर्श लेने के सिम्टम्स और साइंस। बच्चों में एक्यूट खांसी यानी कम समय वाली खांसी के कारण होते हैं या तो इन्फ्लुएंजा या डिप्थीरिया, या बच्चों के अंदर इम्यूनोडेफिशिएंसी होती है, जिससे कि बार बार उनको इन्फेक्शन लगता है, बार बार खांसी होती है। और माताएं हमें दिखाने लाती है कि बच्चे को हर माह या महीने में 2 बार या जब भी स्कूल जाता है जब खांसी हो जाती है, तो उसमें हमें विशेष ध्यान देना होता है कि क्या ये सिर्फ इन्फ्लुएंजा की वजह से है, या इसमें डिप्थीरिया भी है, या उसको। अब बात आती है कि खांसी का इलाज कैसे हो। तो अलग अलग कारण हैं जिनका अलग अलग इलाज है। जैसे इन्फ्लुएंजा है, अगर बहुत ज़्यादा सीवियर इन्फ्लुएंजा है तो हम उसमें एंटीवायरल दवाई भी देते हैं। अगर ये एस्थमा की वजह से है तो इसके अंदर इनहेलर का भी सेवन किया जाता है, और चिकित्सक आपको छाती का परीक्षण करके और बताएगा कि आपको सांस की नल की चौड़ी करने की दवा, जिसे ब्रोंकोडायलेटर कहते हैं, लेने की ज़रूरत है या इनहेलर लेने की ज़रूरत है। मैं बताना चाहूँगा दर्शकों को कि सामान्यतया दर्शक इनहेलर का सही उपयोग नहीं करते। इसमें आपको अपने इसको इस एंगल पे रखना चाहिए, गर्दन को, रोटाहेलर को या इनहेलर को इस एंगल पे रखें और फिर पहले सांस बाहर छोड़ दें
फिर इसको लगा के तेज खींचें तो सीधा ये फेफड़े में जाएगा। कई बार अगर आप गर्दन सीधा रख करके करते हैं तो ये मुंह में ही इनके कण चले जाते हैं, कई बार उससे छाले भी हो जाते हैं और आपको सांस में आराम भी नहीं मिलता। एक कारण खांसी का जो हमने बताया था पोस्ट नेजल ड्रिप, यानी नाक में साइनस का इन्फेक्शन होता है और नाक से सिक्रेशन पीछे जाते हैं। तो इसमें नाक की सफाई करने के लिए हम नेजल स्प्रे काम में लेने के लिए कहते हैं। कुछ स्प्रे बाजार में मिलते हैं, अगर चिकित्सक आपको सलाह दे तो आप नाक में स्प्रे भी काम में ले सकते हैं और स्प्रे करते टाइम आप तेज खींचें। एक बात आती है टॉन्सिल्स की या फेरिंग्स की या वोकल कॉर्ड के अंदर सूजन की, तो इसके लिए आप गार्गल्स करें, आप भाप का सेवन करें। वह इस प्रकार के स्प्रे भी आते हैं जिसमें डायरेक्ट आप इसको मुंह में डाल करके और दबा करके और स्प्रे कर सकते हैं। दवा अंदर आपके सूजन को कम करेगी और आप थूक सकते हैं। नाक से अगर पीछे की तरफ सिक्रेशन जाता है तो मैं दर्शकों को बताना चाहूँगा कि इस प्रकार की नॉर्मल सैलाइन 0.9% का आता है। इसमें बोतल में आप ऊपर छेद करके और आप अपने आप को पीछे करके गर्दन को और नाक के अंदर सैलाइन डाल सकते हैं। नाक से जो सिक्रेशन होगा वो गले के अंदर आएगा और आप थूक दें। इससे आप अपना इन्फेक्शन होने से बचा सकते हैं। कई बार एस्थमा के जो रोगी हैं वो बहुत ज़्यादा सीरियस होते हैं और उनमें बलगम बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है, तो बलगम निकालने के लिए भी कुछ डिवाइस बाजार में उपलब्ध हैं। जैसे ये एक डिवाइस है जिसमें आप मुंह के अंदर इसको रख के और फूंक लगाएं। इससे फेफड़े के अंदर के सिक्रेशंस मुंह में आएंगे, मुंह में आए तो आप थूक दें। चिकित्सक की सलाह लेना सिर्फ रेड फ्लैग साइंस में ही नहीं, क्रॉनिक बीमारी के अंदर जरूरी है, क्योंकि हो सकता है आपको ट्यूबरकुलोसिस हो सकता है आप माइंस में काम कर रहे हो, सीमेंट का काम कर रहे हो, बजरी का काम कर रहे हो, तो इसमें सिलिकोसिस होने का डर रहता है। तो इस तरीके की खांसी, कई बार खांसी फेफड़े के कैंसर की वजह से भी होती है, कई बार खांसी हार्ट फेलियर की वजह से भी होती है। तो चिकित्सक की क्रॉनिक खांसी अगर हो गई है या आपको 2 माह से अधिक की खांसी हो गई है तो आप चिकित्सक के परामर्श के बिना बाजार से कोई भी दवा लेकर के सेवन ना करें। मेरे ख्याल से इतनी जानकारी आपके लिए बहुत फायदे की रहेगी खांसी के बारे में। धन्यवाद।